हाय गाइस, कैसे हो सभी लोग। गाइस पता है लाइफ में मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया है कार्मेसी की ओवरनाइट अंडरवेयर। तो ये कुछ इस तरीके का है दिखने में एंड आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मेरी पर्सनल एक्सपीरियंस। तो ये पीरियड पैंटीज कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में आपको रिसीव होता है। ये बहुत ही ज्यादा सिमिलर है बच्चों की डायपर के साथ, काफी ज्यादा स्ट्रेचेबल है, आपको बहुत सारे साइजेस में मिल जाता है। मेरी जो साइज है वो है एम। ना लेट्स कम टू द मेन पॉइंट। अगर आपकी बहुत ही ज्यादा हैवी फ्लो होती है, दीज पैंटीज आर जस्ट अ लाइफ सेवियर फॉर